अस्सलामुअलैकुम। आज हम बनाएंगे बच्चों के लिए कैंडीज़। कफ़ की और कोल्ड की जो है ना, ये आज़मूदा एक टोटका कह लें। हमारी नानियाँ दादियाँ जो हैं वो बच्चों के लिए बनाती थी जब खांसी बहुत ज़्यादा हो जाती थी। इसके लिए हमने एक पैन में मैंने तो 2 टेबलस्पून जो हैं वो देसी घी के लिए थे और उसमें हाफ़ कप जो है वो मैंने देसी खांड का इस्तेमाल किया है। प्लीज़ कोई मुझे आके ये ना कहे कि आप बच्चों को चीनी देती हैं। मैं चीनी नहीं देती, मैं देसी खांड देती हूँ। देसी खांड जो है वो नेचुरल शुगर है, इसलिए बच्चों के लिए सेफ़ है और ये मुझे डॉक्टर्स ने ही बोला है कि बच्चों को देना है। आप दे सकते हैं, मेरे बच्चे जो हैं वो लेते हैं। मैं शुरू से ही बच्चों को देसी खांड दे रही हूँ क्योंकि हम पंजाबी फैमिलीज़ हैं और रूखा सूखा बच्चे नहीं खाते। जो माएँ कहती हैं हमारे बच्चे रूखा सूखा है, वो खाना नहीं खाते या हमारे बच्चे तो कुछ खाते ही नहीं हैं, आप बच्चों को प्लीज़ प्लीज़ थोड़ी सी देसी खांड या फिर खजूर या फिर खजूर डेट सिरप दे के देख लें, बच्चे ज़रूर खाना पीना शुरू कर देंगे। अच्छा, रेसिपी की तरफ आते हैं। सिर्फ 2 चीज़ें, इनको हमने बहुत ही अच्छे से जो है ना लो फ्लेम पे कुक करना है। जब ये अच्छे से कुक हो जाए, मेल्ट हो जाती है, शुगर कलर चेंज कर देती है, देन मेरे पास ये मोल्ड था, मैंने इस मोल्ड के अंदर इसको कन्वर्ट कर लिया। तो बच्चे जो हैं वो थोड़ी सी क्रिएटिविटी कर दें ना तो बच्चे बहुत ही खुश हो जाते हैं। तो मैंने उसमें कर दिया और प्लेट में वैसे भी निकाल दिया और फिर 2 घंटे के लिए मैंने इसको ठंडा होने के लिए छोड़ दिया है और उसके बाद डीमोल्ड कर लें और इसको किसी भी जार में रख लें। बच्चों को खांसी आए थोड़ी सी ये बच्चे को दे दें, बच्चे इसको ले लें। तो उसके बाद आपने पानी नहीं देना। अगर आप ये बच्चों को देते हैं तो बच्चे बहुत ही खुशी से ये खा भी लेंगे और उनकी खांसी वगैरह भी हट जाएगी। थैंक यू सो मच।